ऑर्बिटल रेस्पाइट के व्यूअर्स को पता ही होगा कि अंतरिक्ष में आवाज नहीं होती है, क्योंकि अंतरिक्ष एक वैक्यूम है और वैक्यूम के माध्यम से साउंड वेव्स यात्रा नहीं कर सकती। लेकिन फिर भी आज की एडवांस टेक्नोलॉजी के जरिए वैज्ञानिकों ने स्पेस से आने वाली रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया है। तो चलिए सुनते हैं अंतरिक्ष की रहस्यमयी आवाजें।